ब्रीड के बड़े वादे ने, नस्लों के बड़े वादे ने यार। जानवर नहीं मान बंदे की क्या बात है, चंगी नस्ल का बंदा हो तो क्या बात है। जानवर देखो ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੀਆਂ नस्लों के नमाया नज़र आते माशाल्लाह तबारकल्लाह। ठीक हो गया जी, ले जा बेटा ले जा, उन दूसरे खोल। सामने बजा होया जी, आ जा ले बेटा, खोल के ले आ जा। देखो माशाल्लाह क्या बात है। देखा जी गुलाइयाँ, अल्लाह पाक बरकत पाए परवरदिगार जी इन्होंने कारोबार च रिज़्क च। लेकिन ये कि फीड प्लान सोहने, जगह सोहनी, जिथे बच्चे बजे ने कोई गंदगी नहीं उस जगह पर। यह देखो जी एक है आ रहा जे, आ देखो जी माशाल्लाह तबारकल्लाह। ये भी कोई 14-15 मन के चक्कर च है जे लाइव वेट। ये भी ब्राह्मण जे भाई जन, ये भी मूँह धोंदा ही अगले दिन होया जे। ये खीरा धोंदा मूँह चू धोंदा हो गया जी। यह देखो जी गुलाइयाँ देखो माशाल्लाह तबारकल्लाह माल दी। लिया बेटा उन्हें लिया यह देखो जी, ये भी फार सेल जे, किसी दोस्त ने लेना हो मेरे नाल रब्ता कर सकता है। ठीक है जनाब, चंगे रेट से दवा देंगे भरा नूं, अल्लाह खैर करे। ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी आज फिर हम आए हैं जनाब इसी फार्म पे जहाँ पहले देख के गए थे माल। ये जी हमारे दोस्त हैं, उनका फार्म है जी। ये ब्राह्मण क्रॉस में है बछड़ा, और ये दूसरे देखें, ये देखें बहुत हैवी बछड़े हैं माशाल्लाह तबारकल्लाह। ये थोड़ा सा छोटा है, और ये भी देखें ये जी फार सेल हैं जी, बहुत माशाल्लाह हैवी हैं जी। ये भी तकरीबन 16 मन से ज़्यादा है ये, और ये थोड़ा कम है। ये भी लाइव वेट मेरा ख्याल है जी 350 kg 400 kg तो होगा। ये भी 350 kg के लगभग है, या 400 kg कह ले। और ये माशाल्लाह तबारकल्लाह जो है ना, ये बहुत हैवी है। ये मेरा ख्याल है जी कि को 18-19 मन के करीब होगा, बल्कि मालिक के कहने पे तो है कि 20 मन है जी ये लाइव वेट, लेकिन हो भी सकता है जी। बहुत हैवी है माशाल्लाह। गुलाइयाँ देखिए इसकी, मुँह से अभी ये धुंधे हुए हैं जी। ये जो छोटा है अभी खीरा है, बाकी तीनों अभी धुंधे हुए हैं। ये आप देख लें, ये देखें माशाल्लाह, ये देखें ये भी मुंह से अभी धुंधा हुआ है। ये थोड़ा सा क्रॉस में है, ये ब्राह्मण क्रॉस में है थोड़ा सा, बाकी ये जो है ये माशाल्लाह प्योर है। ये देखें, ये देखें, ये जी बकौल मालिक के जनाब लाइव वेट 19-20 मन है। ठीक है जी, ये छोटा है। और ये देखें ये तीनों बछड़े जो हैं ये, और 2 वो सामने वाले, ये अभी धुंधे हुए हैं। ये अभी खीरा है। बड़ी अच्छी ग्रोथ है जी इनकी, अल्लाह पाक इनके नसीब में करे। फार सेल हैं, अगर किसी ने परचेज़ करने हों तो जनाब ये रब्ता मुझसे कर सकते हैं। ये देख लें आप, ये देख लें बहुत माशाल्लाह जी। ये देख ये देखें माशाल्लाह गुलाइयाँ देखें इसकी, सुभान अल्लाह जी क्या बात है, बड़ी अच्छी ग्रोथ है। ये देखें रंग भी माशाल्लाह अच्छा है, और मुंह से ये खीरा है, ये अभी धुंधा हुआ है, ये भी अभी धुंधा हुआ है, और वो भी अभी धुंधा हुआ है थोड़े दिन पहले। ये देखें जी माशाल्लाह, ये फार सेल हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ देखो जी ब्राह्मण क्रॉस माशाल्लाह तबारकल्लाह जी। फार सेल भी की जी अपना दोस्त है, तो बड़ी मिन्नत समाजत ना मैं क्या, वो कहते जी कोई बंदा पैसे भरे तो असीं इंशाअल्लाह ताला सेल कर देंगे, कोई ऐसी गल नहीं। मूँह चो धुंधा जे, लाइव वेट मेरा ख्याल है जी 16-17 मन है इहदा। यह बच्चा जे 8 मंथ का, ये भी ब्राह्मण जे। यह जनाब माशाल्लाह तबारकल्लाह जी ब्राह्मण क्रॉस जे, थोड़ा जहा टच क्रॉस दा है आ रहा जी प्योर सामने। यह देख लो जी लाइव वेट 15 मन तो ज़्यादा है जी। यदा 16 मन वेट यदा इंशाअल्लाह ताला होएगा, अल्लाह ताला के करमो फजल दे नाल, मेरे अंदाजे के मुताबिक। प्योर ब्राह्मण भाईजान, मूँह चो धुंधा खून होया जी 8 दिन पहले। ये भी फार सेल जी, किसी दोस्त ने लेना होवे तो इंशाअल्लाह ताला जनाब मिल जाएगा। आ देख लो जी
ਆ ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ, ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਅੱਲਾ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਜੀ।